क्योंकि दोस्तों कुरान पाक साफ ऐलान कर रहा है, अगर जो कोई भी माँ बाप अपने बच्चे को हलाल रिस्क खिलाएगा, उनका बच्चा बुढ़ापे तक जो है उनकी इज्जत करेगा। अगर आपके माँ बाप आपको सही तालीम देंगे, मदरसे में देंगे, कुरान पढ़ाएंगे, कुरान की तालीम देंगे, आप कल होकर अपने माँ बाप की खिदमत करेंगे। आज के औलाद, आज के नौजवान यूं सोचते हैं मैं तो मरूंगा ही नहीं। दुनिया में कितने लोग आए, बड़े से बड़े लोग आए, दुनिया से चले गए, कोई जिंदा ना है। क्योंकि कुरान ने साफ ऐलान कर दिया। कुरान कहता है कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिरून मिन्हु व इन्नहु मुलाक़िकुम सुम्मा तुरदून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादति फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून। जिस मौत से तुम भागते हो वो तुम्हें आ पकड़ेगी, फिर तुम्हें उस ज़ात की तरफ लौटाए जाओगे जो हर पोशीदा और ज़ाहिर को सुनने और देखने वाला है। कोई मौत से नहीं भाग सकता। कोई मलकुल मौत से अगर चाहे मैं झूठ बोल लूं तो न बच सकेगा। कोई अगर चाहे हजरत इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो मौत का फरिश्ता है उन्हें ठग लूं, उन्हें चकमा देके यहाँ से निकल लूं तो निकल नहीं पाएगा। कोई कितने भी बड़े से बड़े दिमाग वाला हो, इंजीनियर हो, पैसे वाला हो, तो वहाँ किसी के बस नहीं चलती है। अगर इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास अगर लेन देन घूस का मामला होता तो सबसे पहले तो गरीब लोग चले जाएंगे, अमीर लोग तो घूस दे करके जिंदा रह जाते हैं। क्योंकि दोस्तों कुरान पाक में साफ ऐलान कर रहा है। कुरान कहता है दोस्तों मौत से कोई नहीं बचता, अमीर हो या गरीब हो, आका हो या गुलाम, महलों में जिंदगी गुजारने वाला हो या फूस की झोपड़ी में, जंगल बयाबान में रहता हो या आबाद मकामात पर, मौत किसी को नहीं छोड़ेगी। मौत उसे आ पकड़ेगी, चाहे तिरभानी में रहो या दिल्ली में रहो, मौत आ पकड़ेगी। मौत से कोई नहीं बच सकता। आज हमारे कानों तक आवाज दी जाती है, आज आवाज लगाई जाती है। हजरत मौलाना इजराइल साहब अपने मस्जिद के जो है मस्जिद से ऐलान करते हैं रंगपुरा के सरजमीन पे फला शख्स का इंतकाल हो गया है, सभी हजरात जनाजे में शिरकत फरमाएंगे। लेकिन गरीब लोग अपना कारोबार को बंद करके जनाजे में चले जाते हैं, लेकिन अमीरों का काम बंद नहीं होता। पता चलता है आज